जी हाँ, ये देखें हमारा जो पखा है बिल्कुल बेआवाज़ हो गया है और इसकी स्पीड भी बहुत अच्छी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप इसकी आवाज़ सुन रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा शोर कर रहा है और ये बारह भी चल रहा है। बारह चलने की वजह से इसकी स्पीड भी बहुत कम है और ये आवाज़ बहुत दे रहा है। आज हम आपको इस सीलिंग फ़ैन के बैरिंग डालना सिखाएंगे कि इसके बैरिंग किस तरह डाले जाते हैं। जी हाँ, हमने सीलिंग फ़ैन के जो पर वगैरह वो खोल लिए हैं। अब हमने इस पखे के जो कैपेसिटी वगैरह है उसको खोल लेना है। ये तकरीबन हमारा पखा 20 साल के बाद खुलने जा रहा है। इसके जो बैरिंग वो इस वजह से ख़त्म हुए हैं कि हमारे जो कस्टमर है उसने इसे वॉशिंग मशीन का जो कैपेसिटर होता है 10 UF का वो लगा दिया था। तो 10 UF कैपेसिटर लगाने के बाद हमारा जो पक्का है वो बहुत ज़्यादा गर्म होने लगा था। गर्म होने की वजह से जो हमारे बैरिंग है वो आवाज़ देने कर गए थे। हमने कैपेसिटर वगैरह खोल लिया है, कनेक्शन इसके जो वो भी हमने खोल लिए हैं। अब हमने सबसे पहले ये जो हमारा राड है इसकी हम ये पिन निकालनी है। ये वाली पिन हमने निकाल लेनी है। इनको प्लास की मदद से इस तरह सीधा कर लेना है। फिर इस तरह हमने लगाने से ज़रूर लगानी है तो हमारी जो पिन है वो पीछे की तरफ जाना शुरू हो जाएगी। ये देखें। अब हमने जो ये हमारा नट इसको हमने लूज़ कर लेना है। ये देखें, ये बार नट भी हमारा लूज़ हो गया। ये देखें, जो यहाँ पर लगा होता है ये हमने लूज़ कर लिया है बिल्कुल ही। अब हमने सबसे पहला जो ये नट है ये खोल लेना है। हमने इसके नट वगैरह तमाम को खोल लिया है। ये इसके नट और पेच वगैरह थे तो ये हमने खोल लिए हैं। अब हमने जो खोलने से पहले जो निशान वगैरह इस तरह लगा लेना है किसी आगे ब्लेड के साथ, किसी चीज़ के साथ या पेंसिल वगैरह के साथ निशान लगा लें ताकि आपका जो पक्का है पहले वाली फिटिंग में दोबारा फिट हो जाए। तो अब हम ये खोल लिया हमने थोड़ी की मदद से। ये देखें, जो हमारा पक्का है प्लेट है पक्के की वो बिल्कुल अलग हो गई है। तो इसको हमने साइड में रख लेना है। ये वाइंडिंग वगैरह हमारी मोटर की जो सामने आ गई है। बैरिंग इसके बिल्कुल ही ख़त्म हो गए हैं। तो अब हमने इस तरह से हाथ रखना है, इस तरह हाथ की मदद से इसे खोल लेना है। ये देखें, राड वगैरह हमारा बिल्कुल अलग हो गया है। अब हमने ये देखें, हमारा जो ये मोटर का बैरिंग शायद है ये बिल्कुल लूज़ था। जब ये चल रहा था तो ये लचक खाता था इसके अंदर। तो हमने जो ही हमने अपने पक्खे का राड को अलग किया है तो मैंने पक्खे को इस तरह किया तो जो हमारा ये पक्खा है वो जो उसकी वाइंडिंग वगैरह है वो बिल्कुल नीचे आ गई, कोर उसकी अलग हो गई है। इस बैरिंग की हालत देखें, बिल्कुल ही नकारा हो गया है। ये देखें, ये चलने के काबिल नहीं है। तो आज मैं आपको इसकी बैरिंग बदलना सिखाऊंगा कि इसको बैरिंग को किस तरह निकाला जाएगा और किस तरह इन्हें फिट किया जाता है। हमने ये बैरिंग निकालना है। हमने ये बैरिंग पॉपुलर की मदद से ना हो, अगर हमारे पास पॉपुलर वगैरह ना हो तो आप घर में किस तरह निकाल सकते हैं। आपके पास अगर छानी वगैरह हो तो आप अपने पक्खे को इस तरह सीधा रखें, किसी शख्स को पकड़ा दें। ये देखिए, हमने पकड़ लिया पक्का। हमने पक्खे को इस तरह रख लेना है, वाइंडिंग से बचाकर हमने अपने निशाने को बैरिंग के ऊपर रख लेना है। ये देखें, हमने इस तरह अपनी निशाने को रखना है। ये जिस तरह मैंने रखा हुआ है। तो थोड़ी के साथ ज़रूर लगाएंगे। ये देखें, हमने जो ही एक दो ज़रब लगाई है थोड़ी की तो हमारा बैरिंग पक्खे से जो पक्खे की वाइंडिंग है, कोर है, उससे बिल्कुल अलग हो गया है। तो अब हमने ये वाला निकालना है। इसके लिए हमने पक्खे को इस तरह पकड़ना है, इस तरह जिस तरह मैंने पकड़ा हुआ है। देखें, इस तरह आपने किसी शख्स को इस तरह पकड़वाना है। तो पकड़े भाई, इस तरह। और ये भी छानी उसी तरह डालनी है जिस तरह हमने पहले बैरिंग पे डाली थी। तो इस तरह हमने डालकर इसको भी हमने एक दो ज़रब दी तो हमारा जो बैरिंग है वो भी अलग हो गया है। कोर को हमने साइड में रख देना है। ये हमने बाद में बैरिंग निकाला है। इसका साइज़ मैं आपको चेक कराता हूँ। ये देखें, यह हाथ की मदद से अंदर जा रहा है। ये देखें कितना लूज़ इसका बैरिंग साइज़ है।
ये चल रहा था तो इसके अंदर लचक भी थी, जिसकी वजह से हमारा जो ये कोर है, ये देखें, ये चमक देख रहे हैं आप इसके ऊपर, ये चमक सिर्फ रगड़ा खान इसके अंदर इसने रगड़ खाई है। रगड़ की वजह से आवाज़ भी दे रहा था, भाड़ा भी चल रहा था। अब हम इसकी बैरिंग न्यू डालेंगे और इसकी जो लचक वगैरह है उसको ख़त्म करेंगे। लचक ख़त्म करने के लिए हमने इसमें किसी कील के ज़रिए हल्की हल्की जो ज़रब लगानी है, ताकि ये हमारा बैरिंग शायद थोड़ा टाइट हो जाए। कील की जो हमारी नोक होती है हमने इस तरह रख लेना है। मैं आपको करके बताऊंगा कि हमने किस तरह के साइज़ को थोड़ा टाइट करना है। हमने अपने जो बॉडी है इसको, फ़ैन की जो पक्खे की बॉडी, हमने इस तरह इसको काबू कर लेना है। इस तरह जो हमारा बैरिंग साइज़ है उसमें हमने ना थोड़ी की मदद से, कील की मदद से इस तरह हल्के की ज़रूर लगानी है। इसे भाई थोड़ा ऐसे तिरछा रखेंगे ना आप, इस तरह ये देखें तो एक दो ज़रब लगाएंगे ना आप, बराबर फासले पर लगाना। जो हमारा बैरिंग है वो टाइट हो जाएगा, इसके अंदर टाइट होकर जाएगा। जिस तरह वो लूज़ होकर निकला है वो बिल्कुल लूजिंग वगैरह इसकी खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी। इसकी जो लचक वगैरह इसकी ख़त्म करने के कई तरीके हैं। हम अक्सर लोग इसमें उसका मैजिक का भी इस्तेमाल करते हैं और टेप वगैरह भी अक्सर लगा देते हैं, मगर वो काम तसल्ली वाला नहीं है। अब ये जो हम ये काम जो हमारा है ये बिल्कुल तसल्ली वाला काम है और हमारा बैरिंग जो है अच्छे से इसके अंदर लग जाएगा। ये देखिए हमने इसकी 3-4 जगह पर कट वगैरह लगा लिए। देखें हल्के हल्के इसमें ना वो जंप बन गए हैं। जो ही हम बैरिंग इसमें डालेंगे तो हमारा जो बैरिंग है वो सख्त हो जाएगा, दोबारा इस तरह लचक वगैरह नहीं करेगा। जो लचक है वो उसमें, हमारे पक्खे में जो बैरिंग है वो एक बैरिंग हमारा था 1202 नंबर का। अगर आपको बैरिंग का नंबर ना पता हो तो बैरिंग की सील के ऊपर इसका नंबर लिखा होता है। तो ये देखें आप, मैं आपको दिखाऊंगा कहाँ पर लिखा होता है इसका नंबर। इस पक्खे में हमारे एक 1202 नंबर का बैरिंग पड़ा हुआ था और एक 1203 नंबर का। अक्सर पक्खे जो होते हैं वो ज़्यादातर 1202 नंबर के बैरिंग इसमें डाले होते हैं। कम ही पक्खे होते हैं जिनमें 1203 नंबर का बैरिंग होता है। ये देखें इस जगह पर इसकी स्टैंप लगी हुई है, जो बैरिंग का नंबर है वो बिल्कुल ही साफ़ नज़र आने लगा है। ये देखिए इस जगह पर 1202 लिखा हुआ है, तो ये 1202 का नंबर बैरिंग है। इसके जो सील वगैरह नहीं है, मगर हमें पता है कि कौन से बैरिंग है। ये 1203 नंबर का बैरिंग है, तो पीछे इसके इस जगह पर 1203 नंबर का पड़ेगा और नीचे की तरफ जो हमारा पड़ेगा वो 1202 नंबर का। हमने सबसे पहले जो बैरिंग है वो हमने अपना 1202 नंबर का बैरिंग है, 1202 नंबर का जो बैरिंग है वो हमने यहाँ पर लगा लेना है। ये देखें इस तरह आपने रख लेना है और थोड़ी की मदद से इस तरह हल्का हल्का, ये देखें ज़बरदस्त हमारी जो ये बैरिंग डल गया इसके अंदर। ये 1203 का जो बैरिंग है हमने वो इस प्लेट के अंदर डालना है। ये न्यू बैरिंग हमारे पास है बिल्कुल ही। आगे हमारा बैरिंग जो हाथ की मदद से जा रहा था, अब मगर हमारी जो ये बैरिंग है ये थोड़ी के ज़रब की वजह से बड़ी थोड़ी ज़रब लगाने की वजह से इसके अंदर लग गया, फिट हो गया है। अब ये जो है वो इस तरह नहीं निकलेगा। ये देखें ज़ोर लगाएंगे तो नहीं निकलेगा। जी हाँ, अब हमने अपने जो स्कोर का है सबसे पहले इसके अंदर डालना है। इस तरह ये तारा वगैरह बैरिंग इसके अंदर से गुजार लेना है। कोर की हमने पहले सफाई कर ली थी अच्छे से। आपने कचरा वगैरह जो है वो सब निकाल लेना है। ये देखें इस तरह आपने उठा लेना है। किसी पाइप के अंदर ये तारें वगैरह डाल लेनी है। ये देखें और इस तरह आपने रख लेना है इसे। ये देखें हमारी जो ये कोर है वो अच्छे से बैठ गई है। अब हमने ये वाली प्लेट इसमें लगानी है। तो जो निशान हमने लगाए थे, एक निशान हमारा ये है और इस प्लेट पर हमने निशान जो लगाया है
वो हमारा इस सुराख की सीध में है, ये देखें, ये आपको नज़र आ रहा है। तो इसी तरह हमने ये निशान आमने सामने कर लेने हैं। पेच वगैरह आपने अच्छे से टाइट कर देने। ये देखें हमारे सुराख सीधे थे, तो हमने इस साइड में नट लगा लेने हैं इस तरह तमाम। ये देखें पक्खे का वज़न बहुत ज़्यादा है, भारी पक्का है, पुराना पक्का है, तो हाथ की मदद से उठ भी नहीं रहा है, हमारे पास उठाया नहीं जा रहा, बहुत वज़नी पक्का है। जितनी तारीफ़ करें उतनी ही कम है। ये देखें हमारा पक्का जो रवा हो गया बिल्कुल ही। तो अब हम इसकी जो फिटिंग है वो इसी तरह कर देंगे जिस तरह हमने अपने इस राड को खोला था। राड को टाइट करके हमने पिन डालनी है, पिन को डालकर हमने नट वगैरह टाइट कर लेना है। हमने थोड़ी की मदद से चूड़ी को टाइट करने के बाद ज़रा लगा लेनी है ताकि हमारी चूड़ी है वो अच्छे से टाइट हो जाए। उसके बाद हमने ये नट टाइट कर लेना है। हमने अपने डंडे को उसको राड को हमने फिट कर लिया है। हमने अपने राड को फिट कर लिया है। जो हमारा पक्का है वो अच्छे से रवा है, किसी किस्म की लचक वगैरह नहीं है इसके अंदर अब। और अब हम इसके कनेक्शंस करेंगे, पेस्ट वगैरह लगा लें इसके। हम जहाँ से हमने अपनी तारें पेस्ट की खोली थी वो हमने लाजमी याद रखनी है कौन कौन सी तार के साथ हमने खोली थी। तो अब हम उन तारों के साथ पेस्ट लगा देंगे और जो मेन तार है वो भी लगा देंगे। मेन सप्लाई दी है, बिल्कुल बेआवाज़ हो गया हमारा पक्का, ये देखें। अब हम आपको इसको छत पर लगा कर दिखाएँगे। जी हाँ, ये देखें हमारा जो पक्का है बिल्कुल बेआवाज़ हो गया है और इसकी स्पीड भी बहुत अच्छी है, किसी किस्म की इसके अंदर से आवाज़ नहीं आ रही। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करिएगा, बेल आइकन के बटन को लाजमी दबाइएगा, आने वाले हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके।